हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सिजलिंग ओडिशा। मैं जीता आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक पहाड़ी साग यानी कि एक आयुर्वेदिक साग जिसका नाम है टाकला साग। टाकला साग देखने में मेथी साग जैसा है। इसका खाली में पत्ता ही निकालना है और ये टेस्ट में बिल्कुल कड़वा नहीं है, नॉर्मल जैसा टेस्ट है। चलिए इसका एक टेस्टी रेसिपी बनाते हैं। गरम है, अब हम इसमें एक बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद हाफ स्पून जीरा, हाफ स्पून राई यानी कि सरसों डालेंगे। फिर उसके बाद जो हम लहसुन कूट के रखे थे उससे पहले डाल देंगे, ताकि लहसुन का जो फ्लेवर है वो हमारा पत्ता भाजी के अंदर आ जाए। फिर उसके बाद जाएगा हरा मिर्च और जो चॉप करके अनियन भी रखे हैं उसे भी डाल देंगे और डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। गाजर लहसुन को 1 मिनट तक भूनेंगे और पहले से चॉप करके रखे थे टमाटो अब डाल देते हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसी में हम जो आलू को चॉप करके रखे थे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमारा आलू थोड़ा सा पकने लगा है, अब हम उसको ओवर कुक बिल्कुल नहीं करेंगे। अब देखो इसका टेक्सचर कितना बढ़िया लग रहा है। हम बीच में नमक भी डाल दिए थे। अब ये देखिए हम साग को जो धो के चॉप करके रखे थे इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर देते हैं। टाकला साग में मेडिसिनल वैल्यू बहुत है और ये मानसून रिलेटेड इलनेस को भी अवॉइड करता है। हम इसे टेस्टी बनाने के लिए आलू टमाटो डाले हैं, आप अपनी मनपसंद की सब्जी भी डाल सकते हैं। स्किन डिजीज के लिए भी ये बहुत ही बेनिफिशियल साग है। हम इसे 2 से 3 मिनट तक अच्छे से ढक के पका दिए और ये देखिए ये पक गया है अच्छे से। और अब हम दूसरे प्लेट में सर्व कर देंगे। टाकला साग का रेसिपी आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। और मेरे चैनल को अब तक लाइक नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं दूसरे रेसिपी के साथ।